चलो दोस्तों देखते हैं आखिर किस देश का टेप सबसे मजबूत है। तो सबसे पहले पाकिस्तान के टेप से इस दादी को चिपकाया जाता है, लेकिन ये क्या पाकिस्तान का टेप ज्यादा देर तक नहीं चलता और यही टूट जाता है। और अब इस पागल लड़के को चाइना के टेप से चिपकाया जाता है, लेकिन ये क्या चाइना का टेप तो काफी मजबूत होता है और इस पागल लड़के को लास्ट तक दीवार से चिपका कर रखता है। और अब बारी आता है दुनिया के सबसे मजबूत टेप इंडिया का टेप। क्या दोस्तों इंडिया का टेप चाइना पाकिस्तान को पीछे छोड़ पाएगा? उसे देखने से पहले अगर बियर पीने वाले वीडियो को लाइक और चिल्ड वाटर पीने वाले सब्सक्राइब करें। में दोस्तों ये पागल लड़का जैसे ही इंडिया के टेप से इस दादाजी को चिपकाता है, तो दादाजी लास्ट तक चिपके रहते हैं और चाइना पाकिस्तान के टेप को पीछे छोड़ देते हैं।